हेलो फ्रेंड्स देखो ये आम पाक गोटे देखो क्रॉम्पटन ग्रिप्स आसी मिक्सी आसी तो ये आसी आम पाक रिपेयर हाँपाई तार फल्ट देखो आपको जो मुझे सीरीज रे फास्ट ये सप्लाई दूसरी तो सीरीज बोर्ड जलुची जाम हो पार्ला तो ये केमी साउंड बाहर कर जोर गर्जन कर साउंड तो एमती भी आपण निजे भी आधे आ सामने ठिया हो पारे तो आपको आधे केमी आप बाटे तो ये जो फल्ट को आप केमी रिपेयर करेंगे तो ये फल्ट कौन प्रोब्लेम आपको मुझे कहबी और आपको आप केमी निजे रिपेयर करेंगे तो से विषय में कहबी तो वीडियो गोटे लाइक करेंगे जदि आप चैनल नुआ थे तो चैनल को निश्चय सब्सक्राइब करेंगे देखो फास्ट जो आपको देखिए तो यही जो कपुलटा लगी तो ये कपुलटा को हल्ले तो कपुलटा को जब हल्ले तो ये एकर सेकर आपको जना पड़ो ये कपुलर केड़े जोर हलुच है तो ये कपुलर हलुची माने ये कपुलटा गोटे बुश रे थाए तो से बुश आपंकर खाई जाइए आप क्लीयर हो तो ये बुश कहीं खाए आपको कहूँ तो ये जो ये देखो एमतिया बुश थाए भर तो ये बुश कहीं खाए ये जो बुश थाए तो आपंकर जो मग लगी था तादे आप कौन करती ग्राइंडिंग करती तो से मगर कौन है ना धीरे धीरे पानी लिकेज करे जितेबाला मगर आमर बुश खाई जाए मगर भी गोटे बुश थाए बुश खाई जाए कि तार वाशर खाई जाए तो से पटरू तार पानी गले तो से जो पानीटा गलिकी आमर आर भीतर पशे देखो मुझे जो कपलिंगटा काढ़ी दूसरी ये जो बुश को आप चेंज करेंगे और पानी को बाटे गले देखो ये जो बुश देखो तो यही बाट देखिए बुश पाखे पानी गले और जो पानीटा से बुश लगे तो सी आस्ते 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 खाई जाए तो चलतु ये फल्ट को आप रिपेयर करेंगे तो से विषय आपको कह तो फास्ट मुझे खोली देखो फास्ट आप जी भी न जानते आप मार्क करदे कौटा क्या कौन लगे है मुझे फटाफट खोल दूसरी तो आप आधे लिखाई था 1 2 3 तो ग्राइंडर लिखाई था 1 2 3 ना आप कौन करेंगे ना आधे आप चिन्ह देदेवे जिते भी आप कनेक्शन करेंगे तो आपको सुविधा हम कनेक्शन करने तो मुझे चिन्ह दे दूँ चिन्ह माने आधे किसी ना आपण को ये जो मिक्सी टोटाल 4टा तार बाहर था है 4टा तार 3टा तार देखो आसव आपंकर लगी था गोटे स्लो गोटे मीडियम गोटे हाई आउ गोटे तार कॉमन पॉइंट रे लगी था एति ही तार आउ किसी ना तो आमर ताकू चलते मोटरटा टोटाल खोलिबा तो देखो ये जो मैं खोल दे देखो ये बुश रे कमी बाडे हो देखिले तो ये जो बुशटा है तो से बुशटा आम खाई जाइए द्वारा भी देखिए ये जो साफ्ट भी प्रोब्लेम होता कौन प्रोब्लेम होता साफ्ट आपको खोल देखो तो फाइनाली देखो मुझे खोली देछि तो ये जो आर्मेचर को एवं मोटर को टोटल अलग अलग कर दे तो ये जगह देखो ये जो बुश दिखाई देखो ये केते खाई जाए देखिले तो ये एते खाई जबारु ये कौन हो ना आधे ठीक से लगुना तेणुक ये बाडे हो आधे बाडे आमर साउंड हो तो आमे कौन करवा ना ये बुशटा को आम काढ़ा ए जगह नुआ पकईवा तो ये जो 3टा कणा दे देखो ये ड्रिल मारिया पड़ो तो ड्रिल मारे ये जगह गोटे कंटा पुरैकी ये आम जब पिटिवा तो ये जो तार लॉकटा दिखाई तो ये लॉकटा आमर बाहरी आसपर आम नुआ बुश फिटिंग करी फिटिंग करवा तो यहीटा थब 048 आर नंबर ए बुश नंबर तो आपड़ ये बसैबे 048 रो 2x देखो यहाँ हूँ 048 रो 2x बुश यहाँ है तो ये बुश को आप बसैले तो ये जगह जीवन टे टाइट हम ये देखो ये जगह आउ जाऊना तो आप कौन करेंगे ना ये जगह टे फाइल मारिदेवे पूरा साइज की फाइल मारे ना बाली कागज साइज ही घसीदेवे जमी आदि दाग न रही तो ये जगह टे फाइल मारिदे ये बुशटा आमर साइज की पड़े कहीं ये जगह आम घसी खाई जाए तो ये जगह आमर मोटा थाए
तो ये जगह को फाइल मार है तापर देखो ये बुश को जो आदर मुझे लगाऊे पूरा साइज रे गला एवं ए बुश आ कौन भी ढक ना है तो ये बुश को आप केमी फिटिंग करेंगे ये जो देखो तीन कणा अच्छे मार्क करेंगे तो सबुथ ये कणा नथब आपन को ड्रिल मशीन रे कणा करिया पड़ो है एथरे कणा अच्छी तो मुझे कौन करी ना ये कणाटा फुल फुल है नहीं तो मुझे गोटे ये जो ढलई कंटा ने देखो ये ढलई कंटार तो मुझे बाड़े कणा करदेवी तो देखो मुझे बाड़े कणा करदे तो ये कौन करी गोटे कंटा साहाय्य मुझे पछू पेलदेवी तो फ्रेंड्स देखो एमती गोटे कंटा ने तो ये जो होल रखी आपन ताको बाड़ेबे पूरा सीधा सीधा बाड़े तो सी कौन हम ना आपंकर गली पड़ो देखो बेसी जोर बाड़ेबे ना कहीं आलुमिनियम अच्छे फाटीज है तो देखो फ्रेंड्स फाइनाली आमर ये जो बुशटा बाहरी आसला देखो यहाँ था 048 देखो MSP 048 लिखाई किंतु आमे एबे जोटा बसैबा सेटा 2x बसैबा माने तार घाटीटा आउ टिके सरू जोटा कि आधारे एगुटाक पूरा टाइट रे जीव कहीं अजा जब मुझे 048 बसैबी तो यहाँ खाई जाइए पुणी से ढकढक हम बुझिपारे तापर सिंपल पूरा नुआ बसैवाई टे सिस्टम अलग ये देखो नुआ बसैबे ता साइड रे तुला देबे तो से तुला रे टिके ऑयल दे देबे तापर तार ये जो लॉक टा को देबे देखो तापर आपन गोटे एमतिया पाइप नवा पड़ो आ साइज रा को नेबे मार्केट को आ साइज रे गोटे पाइप आनिबे जेंती एटा ये बेस रे पूरा फ्रीली पूरा जाऊ थबो हला तो ये पाइप रखी कि को बाड़े देखो आको मो फाइनली एबे बाड़े देली तो आको बाड़े सला परे तो सही प्रोसेस रे आपन आको फिटिंग करिवे देखो आउ गोटे जिन मन रखिए गोटे गोटे वाशर नथिबो तो पछ चेंज कला बेले जतिटा वाशर लगी तो से हिसाब से आप आधे वाशर को रखिए तो तापर चलतु आम को फिटिंग करवा पूरा सही प्रोसेस रे जमती खोला होता सेमती ही फिटिंग हम कार्बन टाक खोली दौर कहीं कार्बन आमर अइका आर्मेचर पछटा जीव नहीं तो ये कार्बन को खोलने को पड़ो तो ये आप गोटे जिनस कहने देखो ये नट को भिड़े कमी देखो जब आप पंखा एमती थब ये जो आर्मेचर पंखा तो ये नट को भिड़ पारे नहीं रिंग रेंज रे तो से पंखार देखिए दीटा घाटी देती एकर गोटे आ गए एकर गोटे तो से सीधा रखिकी आप रिंग रे भिड़ पारे है तो बेसी टाइट रे भिड़े नहीं नॉर्मल टाइट रे भिड़े जमी आपंकर पूरा ये आर्मेचर फ्री रे बुल है ये मुँह पाखे टे ऑयल देदेवे तापर यहाँ तार एडजस्टेबल नट ये एडजस्टेबल कौन है देख ग्राइंडर एडजस्टेबल देख या जो मुझे टेकुची देखिए गोटे ढक हो देख गोटे ढक हो तो ये ढक को मारे ये जो वाशर जो खाई जाए तो से वाशर को एडजस्ट करने तो ये आमर एगोटाक सिस्टम करा जाए तो जो नुआ खोलिए आ भितर गोटे बॉल थब एंतिया देखो बॉल टाक भितर पुरेबे आपको आप एडजस्ट करेंगे जे पर्यंत ये ढक न हो देखो मोर तथापि ढक हो आग पछ देखो हो साउंड हो तो आपको मु आउट के भिड़ी ये नटा खोलिकी यहीटा को भिड़े तथापि आउ टिके भिड़ा हम तो फाइनाली देखो मोर एडजस्ट होगा पर ऊपर नट को आप भिड़ी देवे तो सी सरीगला आप कार्बन देदेवे
तो कार्बन भी चेंज करियर बहुत सुविधा। तो आपण भी जो कार्बन चेंज कर यदि आप कार्बन खराब हो जाए तो कार्बन को काढ़े एवं लगे पारे। एडी एबे आम या चेक करवा देखो से साउंड होता है एबे साउंड हो कि नहीं। फास्ट टे सीरीज रे देख चेक कर दिए सब ठीक ठाक अच्छी कि नहीं। ओके एबे पैरेलल रे देख चेक करवा। पैरेलल देले देखो ये हमर कॉमन पॉइंट अच्छे। तो आधे गोटाए मुझे रखदेली। तो ये जो 3टा पॉइंट रे मुझे कनेक्शन देकी देखिए। देखो देखो फ्रेंड्स देखिए तो ये देखो मोटर हमारा टोटाल ही साउंड हो मार्क करूँ पूरा स्मूथ साउंड। देखो पूरा स्मूथ साउंड आमर ए मोटर पूरा ओके हो गला। आर्मेचर माने जो साउंड होता फास्ट आप देखिए जो वीडियो आरंभ कले देखिए आप केड़े जो साउंड होता। तो ये साउंड आमर सेमती ना पूरा ये साउंड क्या जो होता है बूस्ट जो। तो आप बहुत सहज चेंज करेंगे। आशा करुँच वीडियोटी आपको निश्चय भल लगे जदि आप मिक्सी रे एमती प्रॉब्लम साउंड प्रॉब्लम होता है। तो फ्रेंड्स वीडियोटी जब भल लगे वीडियो को निश्चय गोटे लाइक करें। तो पुणी देखा वीडियो। धन्यवाद।